आज हमको मिल चुका है एक प्यारा सा पपी मिल चुका है हमें। पप्पी और पप्पी मिल गया है हमको, एक पप्पी गड्ढे से गिरा हुआ मिला है। हम इसका रेस्क्यू किए हैं और वहाँ पर उसके माता पिता हैं, जो कि हम उनके पास नहीं जा रहे हैं, हमें काटने को करते हैं और ये हम जा नहीं पा रहे हैं। और ये रहा हमारा क्यूट सा पप्पी और वो हमको मतलब वो मीट खा रहे हैं, मीट। इसको लगता है ऐसे करके दबा दूं। ये एक पप्पी है ये पप्पी। और ये है हमारा गधा। वो तो सर भाग गई है। अच्छा चलो, हेलो गाइस, हैंड्स अप कर दो। बे क्या नाखून काटेगा, कुछ मत पंजा लगा।